अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। कफ की कितनी इकसाम है, इसके लिए होम्योपैथिक मेडिसिन कौन सी इस्तेमाल करनी है, और अगर ये किसी को ये मर्ज लाहक हो गया है तो उसमें परहेज किन किन चीज़ों से करना है। आइए सबसे पहले बात करते हैं कफ होता क्या है। कफ का मतलब है खांसी। खांसी की कई इकसाम है, जैसा कि खुशक खांसी, बलगमी खांसी, ब्रोंकाइटिस। इसकी 3-4 किस्म की इकसाम होती हैं। ये ज़्यादातर मौसम की तब्दीली की वजह से या चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से या किसी भी मसले में कोई मेडिसिन रिएक्शन करने की वजह से ये उस सूरत में पैदा होती है। अगर किसी को खुशक खांसी है तो ज़्यादातर ये चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से होती है, जिसमें सीने में जकड़न वगैरह पैदा हो जाती है, सीने में दर्द होती है, सीने में दबाव पैदा हो जाता है। और दूसरी होती है बलगमी खांसी। बलगमी खांसी जिससे सीने से बलगम आती है, रेशा आता है, जिससे हम गंदगी कहते हैं, वो बलगमी खांसी कहती है। एक होती है ब्रोंकाइटिस, जिसको हम काली खांसी बोलते हैं, जो पुरानी होती है, कई सालों की होती है, जो अमूमन बूढ़े लोगों में पाई जाती है। अगर किसी भी इंसान को खुशक खांसी है या बलगमी खांसी है या ब्रोंकाइटिस है, इसके लिए HR6 का इस्तेमाल करें। इसके इस्तेमाल से ये तीनों मर्ज की खांसी इंशाल्लाह ठीक हो जाएगी। अगर छोटे बच्चे हैं उनको 5 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे देने हैं, सुबह दोपहर शाम। और बड़ों के लिए इसकी डोज 15 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे है, यानी 15 ड्रॉप्स मॉर्निंग, 15 इवनिंग और 50 आफ्टरनून। खांसी की कई वजूहात हो सकती हैं, जैसे मौसम की तब्दीली, ठंडे पानी पीने की वजह से, या गले में सोजिश की वजह से, या चेस्ट इन्फेक्शन की वजह से। ये इस किसी भी वजह से ये पैदा हो सकती है। अमूमन बच्चों में ज़्यादा खांसी मौसम की तब्दीली की वजह से होती है, जिससे उनके चेस्ट इन्फेक्शन हो जाता है, सीने में जकड़न पैदा हो जाती है, जिसकी वजह से उनकी छाती रुक जाती है और सांस लेने में प्रॉब्लम होती है। इसलिए 50-60 साल की उम्र में, यानी कि बूढ़े लोगों में खांसी का जो रेशो है वो काफ़ी ज़्यादा है। तहकीक के मुताबिक पाकिस्तान में हर 15वें बंदे को खांसी की अमराज लाहिक हैं। इसके लिए HR6 इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से आपका यह प्रॉपर मसला ठीक हो जाएगा। अगर किसी शख्स को सालों से मसला है तो ये इसका 3 मंथ इस्तेमाल करे, 3 मंथ इसकी मेडिसिन इस्तेमाल करे। इंशाल्लाह इसके साथ प्रॉपर ठीक हो जाएगा। होम्योपैथिक मेडिसिन प्रॉपर तरीका इलाज है, और अगर होम्योपैथिक मेडिसिन प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल की जाए तो ये मर्ज को जड़ से ख़त्म कर देती है। खांसी के इस्तेमाल में ये मेडिसिन बहुत कारआमद है। अगर तो मौसमी खांसी है तो ये 2-3 दिन में इंशाल्लाह ये मेडिसिन आपको रिलीफ पहुंचा देगी। अगर थोड़ा लॉन्ग मसला है, यानी कि लंबे अरसे से है, तो फिर इसको 15 डेज इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह उसके इस्तेमाल से ये आपकी खांसी मुकम्मल ठीक हो जाएगी। बाज़ औक़ात खांसी गले की सोजिश की वजह से भी हो सकती है, यानी में गले में खराश पैदा होना, गले में सोजिश होना, गले का सूज जाना। इसकी वजह से भी खांसी के अमराज लाक हो सकते हैं। अगर किसी भी किस्म की वजह से खांसी हो, खुशक खांसी हो, बलगमी खांसी हो, ब्रोंकाइटिस हो, या गले की सोजिश की वजह से हो, तो ये मेडिसिन बहुत इफेक्टिव है। एक दफ़ा आप ये मेडिसिन इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से खांसी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। मज़ीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए और होम्योपैथिक तरीका इलाज के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें, ताकि नई से नई वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।